हेलो गाइस, कैसे हो सब लोग। आप लोग का स्वागत है मेरे छोटे से मिनी ब्लॉग में। तो आज मैं आया हूँ कार वॉश कराने। तो चलो मैं आप लोग को दिखाता हूँ कार वॉश यहाँ साउथ अफ्रीका में कैसा करते हैं। सेम इंडिया जैसा ही है, आप लोग देख सकते हो। और ये VW की कार रखी हुई है, तो वो अभी क्लीनिंग कर रहे हैं, देख रहे हो आप लोग दोस्तों। और ये एक बकी रखी है, मज़दा कंपनी की है। ये एक कार हो चुकी है क्लीन, आप लोग देख सकते हो दोस्तों। और ये रही मेरी कार सिट्रोन C4, जो कि अभी मैं कार वॉश कराने आया हूँ। तो पूरी गंदी हो चुकी है मेरी कार भी, तो मैं अभी इसको भी वॉश कराने आया हूँ। लेकिन दो कार के बाद मेरा नंबर है। तो दोस्तों बने रहिए इसी तरह वीडियो में, मैं आप लोग को दिखाता हूँ आगे मेरी कार वॉश होती है उसके बाद। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो, ये पेट्रोल पंप है। और यहाँ पर इसको गैरेज बोलते हैं। गैरेज मतलब वो नहीं कि जो कबाड़ी खाना के अपने गाड़ी बनाते हैं उसको गैरेज नहीं बोलते, यहाँ पेट्रोल पंप को गैरेज बोलते हैं। आप लोग देख सकते हो, तो इंडिया में उसको पेट्रोल पंप बोलते हैं। तो यहाँ पर अभी आया हूँ मैं मेरी कार वॉश कराना, आप लोग देख सकते हो। ये रही मेरी कार वहाँ पे रखी हुई है, और ये लोग कर रहे हैं अभी दूसरी कार मज़दा की है, देखे। और ये एक क्लीन करके रखी है, और वो भाई आराम से बैठा हुआ है वहाँ पर, देखो। अभी शर्मा रहा है वो भाई भी अभी थोड़ा बहुत उसको थोड़ी शर्म आ रही है, कैमरे में दिखा रहा था तो हंस रहा है। ये है साउथ अफ्रीका, आप लोग देख सकते हो मेरे दोस्तों। अभी ये आज का वेदर थोड़ा चेंज हो चुका है यहाँ पर, थोड़ा नॉर्मल वेदर हो चुका है, थोड़ा ठंडी लग रही है यहाँ पर अभी। आप लोग देख सकते हो मैंने जैकेट पहना हुआ है। अभी ये भाई का से आईफोन के अंदर कीपैड नहीं आ रही थी, तो उसका कीपैड बना दिया, तो कितना हैप्पी हो चुका है। तो आप लोग देख सकते हैं वो खुश हो चुका है। अभी उसका आईफोन की कीपैड नहीं आ रही थी, उसने रीसेट कर दिया था, तो हमने उसको थोड़ा बहुत सेटिंग करके बना दिया, तो अभी खुश हो चुका है। तो दोस्तों फाइनली अपनी कार का नंबर आ चुका है, तो अभी मैं मेरी कार यहाँ पर लगा दूँगा वॉश के लिए। चलो तो फिर अपने लगाते हैं अपनी कार को वॉश में। वो एक धो रहा है बराबर, मस्त क्लीन कर रहा है। बहुत गंदी हो चुकी थी, तो अभी आप लोग देख सकते हो दोस्तों, अभी धोने के बाद कैसी चमक रही है। तो यहाँ अभी मशीन चल रहा है, तो आवाज़ बहुत आ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या बोले क्या नहीं। और दोस्तों ये देखो VW की कार धोने के बाद कैसी लग रही है, कितनी क्लीन। और तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो फाइनली मेरी कार क्लीन हो चुकी है। अभी ये देख लो अब मेरी कार कैसी लग रही है आप लोग को क्लीन होके। और ये मेरी कार एक ही डोर वाली है, आप लोग देख सकते हो, ओनली वन डोर।
पीछे से एसी लग रही है। तो दोस्तों ये था आज का छोटा सा मिनी ब्लॉग। आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं इसी तरह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के बाय, टेक केयर।